तो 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 तर त्याच्या संदर्भात असतात महाग असतात तर विविध संस्थांची शासनाची मदत घेऊन संबंधित कुटुंबाला दिलं जाईल करण्याचा मुख्य उद्देश आहे उद्देशर कॅन्सर हा विशेष करून म्हणजे एकच गोष्ट घेतलेली आहे की जी समाजाला फार भीतीदायक आहे आणि लोकांना माहीत नसल्यामुळे आणि संस्था विविध काम करतात शासनच मदत करतात परंतु शासनाची मदत बऱ्याच वेळेस कमी पडते त्यांच्याकडे जो निधी आहे तो संख्या भरपूर असते आणि देताना ते सारख्या पातळीत पातळीवर देतात त्यावेळेस विविध संस्था सुद्धा याला काम करतात याची माहिती जनतेमध्ये या माध्यमातून कलश संस्थेच्या माध्यमातून मात्र हे काम मदत मिळवून देणं पण आणि पूर्वतपासणी करून लोकांना समजावून सांगणं तर दोन्ही गोष्टी केल्या जाणार

त्याचा त्यांना मानसिक धक्का बसला या कॅन्सरसाठी आपण काहीतरी करायला पाहिजे निवड हा उद्देश घेऊन मग त्यांच्या असं म्हणत आले की आपण या सेवा भविष्य संस्थेच्या मार्फत अँब्युलन्स घ्यावं कॅन्सरसाठी काय काय करता येईल ते बघावं गव्हर्नमेंटची एड कमी पडते तर मार्फत ही तर त्यांची सुरुवात केलेली आहे याच्यासाठी की किती मदत जास्तीत जास्त सोसायटीला करता येईल हा त्यांचा मागचा उद्देश आहे एका मागा एक जवळचे तेरा लोक गेले असं आम्ही जेव्हा ऐकलं तर आम्हाला सुद्धा एक मिनटं त्या स्तब्दावर वाढले एकदम जुळ्या त्या मागची आपण जे म्हटलं कॅन्सरच का तो हा त्यांचा मूळ उद्देश आहे आणि नंतर करत करत जेव्हा संस्था वाढेल त्याचा त्यांना रिस्पॉन्स मिळेल सोसायटीमध्ये त्यांचा उद्देश फार मोठे त्यांची रजिस्टर्ड संस्था आहे आणि त्यामार्फत ते काम करते

कुछ हो रहे हैं जो तो मैं डालूं क्या दावा है मैं डब्बसी से देते हैं बिना त्याग से आये जो कि ये कंपनी फर्स्ट लाइव एंटरटेनमेंट में जो तक आए जो कहा कमोड का है करना साथी ये कंपनियां हैं तो हमारे 30 में जो पन्ना शहर में सोमवार ऑडिटोरियम या सिस्टम में आते हैं जो कि पन्ना सीरिज में आए त उद्देश लोकल टैलेंट प्रमोट कर जेवे संस्था आप आई हमारा शो कराए तो आम मदद करूँ आम्मी आम प्लैटफॉर्म विकीट का जे का अपने फंड रेज कराए सही है डोनेशन पास करूँ शको मन ये प्रमोट करते तेच आपण त्यामधला आपला ऍप्लिकेशनवर बोलतो दर काय असणार आहे टिकट बनवले 2500 पासून 5000 पासून 5000 आपण किती बिल झाले आपल्याला आता पण किती बुकिंग झाले आणि आता झालेलं नाही का का बुकिंग झाले आहे पण दोन दिवसाचे शेवटची शेवटी होता ऑनलाइन सेवा आपण तर सुरुच सुरुच सुरु खूप लवकर आहे जास्त 1500 पासून 5000 पर्यंत

ऐसं किना होतं तर मग याला प्रोड्यूसर कोण आहे नंतर नाटक आहे ना प्रोड्यूसर असेल कोण आहे नाटक आहे प्रोड्यूसर आणि त्याच्यामध्ये जो कॅरेक्टरचा दिसता आहे सो लॅमेंट रन तो बाईपास झालेले बाईपास ने आपण आडले आता जिकर येतो म्हटलं होते पण त्यांना पण थोडं असं जयव लागलं ना डॉक्टर जी आपल्याला लिस्ट

माइस्टर डॉक्टर सोहेल जकी उद्देन मैं यहीं से हूँ प्रॉपर और कपूर जी हमारे दोस्त हैं जब ये कॉन्सेप्ट कपूर जी ने बताया कि एक मुलाकात ये जो शो है ये अगर हम यहाँ करते हैं तो इसको कैसा रिस्पॉन्स मिलेगा मैं ऑलरेडी ये शो बॉम्बे में देख चुका हूँ और मैं आप लोग को एक बात बता दू कि शेखर सुमन का और ये देवयानी कपूर का ये जो शो है इस शो के लिए जितने मेट्रोपॉलिटन सिटीज है बॉम्बे मद्रास बैंगलोर वहां पे एक महीना पहले अगर ये शो होता है तो सारे टिकट बुक हो जाते हैं और मैंने बॉम्बे में और कोरोना जैसी में ये शो को फाइव थाउजेंड रुपीज भी टिकट देते हुए देखा है लोगों बहुत सारे जो इवेंट ऑर्गेनाइजर्स है बड़े सिटीज के वो लोग लो लाइन में रहते हैं कि हमारे पास ये शो आप करिए

उनकी पर्सनल लाइफ की जो एक्सपीरियंसेस है वो सारे एक्सपीरियंसेस अमित प्रीतम के और साहिर की लव स्टोरी के जग जाए लेकिन उस लव स्टोरी में क्या ट्विस्ट आया उस लव स्टोरी का क्या क्लाइमेक्स है मैं यहाँ क्लाइमेक्स नहीं बताऊंगा आप लोगों के सामने लेकिन ये शो को अगर हम प्रॉपर ऑडियंस तक आप लोगों की मदद के बगैर नहीं पहुंच सकते आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करने का हमारा इंटेंशन हमारा मकसद यही है कि प्रॉपर लोगों तक हम पहुंच सके आपके माध्यम से हमारे पास भी औरंगाबाद में बहुत लोग शौकीन लोग हैं दर्दी लोग हैं ये फील्ड की के इंटरेस्ट रखने वाले लोग हैं लेकिन थोड़ा सा टाइम कम होने की वजह से हम उतनी मार्केटिंग पब्लिसिटी शो की नहीं कर पाए तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि ये बहुत अच्छा इंटरनेशनल लेवल का ये शो है इसी लव स्टोरी पर फारूक शेख और शबाना आजमी जो शो करते थे उसके लिए भी बहुत ज्यादा ऑन डिमांड था वो शो एक मुलाकात में शेखर सुमन साहब के साथ दिप्ती नवल कास्ट की गई थी पहले दिप्ती नवल ये शो की हीरोइन थी और बाद में कुछ उन्होंने हीरोइन चेंज हुई है लेकिन इन दोनों का परफॉर्मेंस भी बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया गया है बहुत ज्यादा लोगों लोगों ने पसंद किया है ये शो को बॉम्बे और पुणे में तो लोग जनरली होता यह है कि लाइव शोज को एक बार देख के लोग लो सेटिस्फाई हो जाते हैं लेकिन इस शो के लिए रिपीट ऑडियंस हम लोगों ने देखी है बॉम्बे जैसे सिटी में जहां बहुत ज्यादा लोग मसरूफ रहते हैं लेकिन उस मसरूफियत के बावजूद भी वो लोग डेढ़ घंटे का शो है बहुत ज्यादा लंबी तीन घंटे का शो नहीं है लेकिन लोग आते हैं शो में और ये शो पूरा पोएट्री बेस्ड है दोनों के जो करस्पॉन्डेंस था जो लेटर्स एक दूसरे को उन्होंने लिखा था उनकी जो प्रेम कहानी थी जैसे कि पार्टीशन के बाद साहिर तो पाकिस्तान चले गए थे और अमिताभ हिंदुस्तान आ गई थी उसके बाद वो वापस आ गए यहाँ आने का उनका मकसद ये था कि वो अपने प्यार के लिए पार्टीशन के बाद यहाँ आए थे और ये अपने प्यार के लिए वहां गए थे फिर हुआ ये कि वो यहाँ पर वापस आए बॉलीवुड में बहुत कई फिल्में 90s के दशक के अगर आप पूरी फिल्म उठाए तो जितने हिट सॉन्ग्स आपको देखने को मिलेगी वो साहिर लुधियानवी के हैं तो एक बहुत अच्छा शो होने वाला है और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इसको आप लोग अपने मीडिया के माध्यम से अपने न्यूज पेपर है आपके यूट्यूब चैनल्स है उसके थ्रू अगर हमको पब्लिसिटी देते हैं तो ये हम लोगों तक तो पहुंच सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया